नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। मैं हूं चंद्र कुमार वारकड़े। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल हिंदी स्टेनो ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को बीएसएफ, एससीएम और एएसआई स्टेनो के बारे में जानकारी दूंगा दोस्तों। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है, 4 तारीख से आप लोगों का स्किल टेस्ट और मेडिकल होने वाला है दोस्तों। ठीक है, तो मेडिकल चेकअप में जो होगा और स्किल टेस्ट में जो कराए जाएंगे वह सभी की जानकारी मैं आप लोगों को दूंगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे, तो मेडिकल चेकअप के दिन हम लोगों का टाइपिंग होगा दोस्तों। ठीक है, तो ये टाइपिंग होगा दोस्तों 10 मिनट का। ठीक है, तो 10 मिनट में आप लोगों को टाइपिंग करके देना होगा। ठीक, और स्टेनो वालों के लिए रहेगा दोस्तों, स्टेनो में डिक्टेशन रहेगा 80 शब्द पर मिनट की गति से। ठीक है, यह भी आप लोगों को 10 मिनट के लिए दिया जाएगा। इसमें आप लोगों को 800 से 1000 शब्द इसमें आएंगे दोस्तों। ठीक है, इनके लिए आप लोगों को टाइम दिया जाएगा। इंग्लिश वालों के लिए 55 मिनट का टाइम दिया जाएगा और हिंदी वालों के लिए 65 मिनट का टाइम दिया जाएगा। ठीक है, यह आप लोगों को अनुवाद के लिए टाइम दिया जाएगा। ठीक है, अनुवाद करने के लिए। ठीक है, तो इसको भी आप लोगों को कंप्यूटर में आप लोगों को अनुवाद करके देना होगा। ठीक, और नई जानकारी दोस्तों, आप लोगों को नई फ़ोटो लेकर जाना है जो अभी खिंचवाए होंगे, और डॉक्यूमेंट्स में रहेंगे दोस्तों 10वीं 12वीं और आप लोगों के जाति प्रमाण पत्र वगैरह, जितने भी आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय में दिए होंगे वह सभी डॉक्यूमेंट लेकर के जाना होगा। ठीक, और इसमें मैं बता दूं, वजन ऊंचाई के अनुसार रहेगा दोस्तों और आपकी उम्र के अनुसार आप लोगों की वजन मापी जाएगी। ठीक है, और दोस्तों नई जानकारी बता दूं इसमें, तो जैसे कि मेडिकल में जो होगा, तो आप लोगों को पता है कि क्या क्या लिया जाता है मेडिकल में, तो उनकी सब आप लोगों को पहले से तैयारी करके रखना होगा। ठीक है, और मैं यही जानकारी दे रहा था दोस्तों। और जैसे कि जो लोग नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट्स और शेयर कीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को एकदम सटीक जानकारी दूंगा। क्योंकि 4 तारीख को जो होगा वही जानकारी मैं आप लोगों को दूंगा दोस्तों। तो बने रहे मेरे चैनल पे और वीडियो को लाइक कमेंट्स और शेयर कीजिए। धन्यवाद। ठीक है, बाकी और जानकारी 4 तारीख को दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।